फ्रेंड्स, आज हम स्टीमर की अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। बड़ों से लेकर बच्चों तक स्टीम लेना बहुत ज़रूरी हो गया है। इससे कोरोना हमें लंग्स में इन्फेक्ट कम करता है। ये स्टीमर 3-in-1 है। इसमें 3 मोड्स होते हैं। और दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिए और इस वीडियो को आखिरी तक देखें। ये देखिए, अब मैं इसका डब्बा खोल रहा हूँ। इसमें से एक फनल टाइप निकलता है जिससे ऊपर से थोड़ा पॉइंटेड हो। उसके बाद ये बकेट टाइप निकलता है। फिर इसके अंदर स्टीमर निकलता है। इसका वायर इस तरह है। फिर इसमें से 2 कागज़ निकलते हैं और स्टीमर के ऊपर एक कैप होती है। फिर इस बॉक्स के अंदर 2 कागज़ निकलते हैं। एक वारंटी कार्ड होता है, इसकी 1 ईयर वारंटी है। फिर एक छोटी सी पुस्तक निकलती है जिससे अगर आपको स्टीमर यूज़ करना ना आए तो आप इससे पढ़कर इस्तेमाल करना सीख सकते हो। पहला मोड है ये छोटा सा कैप। इसमें एक ऊपर एक होल होता है जिससे स्टीम बाहर आ सकती है और आप उसे ले सकते हो। नेक्स्ट मोड है ये फनल। फनल से आप अपनी नोज़ डाल सकते हो ताकि आप स्टीम ले सके। अभी मैं आपको अच्छे से बताता हूँ। थर्ड वाला आपके पूरे फेस के लिए होता है। ये देखिए, अब इस कैप से कैसे स्टीम लेते हैं। हमें इस कैप को इसके ऊपर प्लेस करना है और स्टीम बाहर आती है और फिर उसे ले सकते हैं। फिर नेक्स्ट वाले फनल से हम उसे लगाते हैं और फिर नोज़ और माउथ से हम स्टीम ले सकते हैं। और लास्ट वाला पूरे फेस के लिए होता है। दोस्तों, लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को आखिरी तक देखने के लिए थैंक यू।